मेहनत इतनी खामोशी से करो कि सफलता शोर मचा दे। जिंदगी में आगे बढ़ते रहने के लिए चाहिए हिम्मत, जुनून और सही प्लानिंग। ये तीनों चीजें आप लाइफ में तभी पाएंगे जब आप हर दिन कुछ नया कर गुजरने की इच्छा रखते होंगे। क्योंकि कई लोग अपने कंफर्ट जोन में ही जिंदगी गुजार देते हैं, लेकिन लाइफ में कुछ बड़ा करने वाले लोग हर दिन कुछ नया सीखते हैं, हर दिन कुछ नया रिस्क लेते हैं और आगे बढ़ते हैं। जिनमें अकेले चलने का हौसला होता है, उनके पीछे हर दिन काफिला होता है। अपने लक्ष्य को ऊंचा रखो और तब तक मत रुको जब तक आप इसे हासिल नहीं कर लेते। जिंदगी में किसी से अपनी तुलना मत करो। जैसे चांद और सूरज की तुलना किसी से नहीं की जा सकती, क्योंकि ये अपने समय पर ही चमकते हैं। ये क्या सोचेंगे, वो क्या सोचेंगे, दुनिया क्या सोचेगी, इससे ऊपर उठकर कुछ सोच। जिंदगी सुकून का दूसरा नाम हो जाएगी। इत्र से कपड़ों का महकना कोई बड़ी बात नहीं है। मजा तो तब है जब आपके किरदार से खुशबू आए। किसी के पैरों में गिरकर कामयाबी पाने से बेहतर है अपने पैरों पर चलकर कुछ बनने की ठान लो। मेहनत इतनी खामोशी से करो कि सफलता शोर मचा दे। समझदार इंसान वो होता है जो फेंकी हुई ईंट से आशियां बना लेता है। जिससे कोई उम्मीद नहीं होती, अक्सर वही लोग कमाल करते हैं। कंफर्ट जोन से बाहर निकलिए। आप तभी आगे बढ़ सकते हैं जब आप कुछ नया आजमाने को तैयार हो। उन पर ध्यान मत दीजिए जो आपकी पीठ पीछे बात करते हैं। इसका सीधा सा अर्थ है, आप उनसे 2 कदम आगे हैं। जिस व्यक्ति ने कभी गलती नहीं की, उसने कभी कुछ नया करने की कोशिश नहीं की। मेहनत इतनी खामोशी से करो कि जो लोग तुम्हें कांटेक्ट लिस्ट में रखना नहीं चाहते, वो एक दिन तुम्हें गूगल पर सर्च करें। तो मेहनत करो, और मेहनत इतनी खामोशी से करो कि आपकी सफलता शोर मचा दे।